रशियन ट्रांसपोर्ट। ये देखिए दोस्तों, सेंट पीटर्सबर्ग का ये बस डबल लेंथ वाला बस, मतलब 2 बस मिला के एक बस होता है। ये है ट्रैम जो करंट के थ्रू चलता है पहिए के साथ। अब देखना दोस्तों, ये शायद बस मुड़ जाएगा, शायद नहीं, मुड़ ही गया, ट्रैम भी मुड़ गया। देख रहे हैं, अब आपको दिखेगा मज़ा, असली मज़ा। ऐसा होता है, ये छोटा ट्रैम है, ट्रैम भी ऐसे 2-2 हिस्से होते हैं, ऐसे बस जैसे। देख रहे हैं कैसे मुड़ गया, बीच में फोल्ड होता है, अगर आप अंदर उधर खड़े हैं तो कुछ नहीं होगा। चलो दोस्तों, फिर आगे मिलते हैं अगले वीडियो में।